फ्रेंड्स, आज हमारा साथ एक पेशेंट है। चलिए देखते हैं उनका क्या क्या प्रॉब्लम है। बोलिए सर। पीठ के ऊपर से पूरे पांव के एड़ी तक की दर्द है। ये आज 6-7 महीने से है सर। तो ये थोड़ा स्कोलियोसिस हो गया। इस लेग को सीधा उठाइए। आप कोई दर्द हो रहा है? दर्द है, टान पड़ रहे हैं। पेन है ऐसे करने से, राइट? पहले ये हाइपरबोल मशीन से हम उसे थोड़ा लूज कर के देख रहे हैं। यहाँ पे ज्यादा है दर्द यहाँ पे? हाँ सर। छोड़िए, फिर उठाइए, एकदम लूज छोड़िए, सांस लेते रहिए, छोड़िए, फिर छोड़िए, ढीला रखिए बॉडी। ओके, लूज छोड़िए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।